सैमसंग जो कि आज फ़ोन बनाती है, अगर वो अपनी ये कार लॉन्च कर देती तो BMW मर्सिडीज़ का नामो निशान नहीं होता। लेकिन एक दिक्कत की वजह से सब बर्बाद हो गया। ये बात था 1997 का, जब सैमसंग को कार इंडस्ट्री में घुसना था जर्मन और जापानीज कार से कम्पीट करने के लिए। तो सैमसंग ने एक स्पोर्ट्स कार बनाया SSC1, जिसमें निसान का इंजन था जो कि अराउंड 200 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता था और रेयर व्हील ड्राइव कार थी ये, और डिजाइन काफी निसान 300ZX से मिलता था। लेकिन लेट 90s के समय में पूरे एशिया में फाइनेंशियल क्राइसिस आने की वजह से सैमसंग ने इतना बड़ा रिस्क नहीं लिया कार लॉन्च करने का, इसीलिए ये कार कॉन्सेप्ट कार ही बन के रह गई।